आदाब दोस्तों, मैं मोहम्मद मनीर आलम फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर, जिस पर दवाइयों के बारे में जानकारी दी जाती है। तो आज हम जानने वाले हैं जीडेक्स प्लस कफ सिरप के बारे में, जो ड्राई कफ के अलावा कोल्ड में भी रिलीफ पहुंचाता है। जीडेक्स प्लस कफ सिरप नेक्सोपर फार्मा लिमिटेड मैन्युफैक्चर करती है और डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज लिमिटेड इसे मार्केटिंग करती है। जीडेक्स प्लस कफ सिरप 100 ml के पैक में उपलब्ध है, जिसका MRP आज के तारीख में 163 रुपये और 50 पैसे है, और ये हर एलोपैथिक मेडिकल स्टोर के काउंटर पर आसानी से पाया जाता है। दोस्तों, अब इसका कंपोजिशन जान लेते हैं। ईच 5 ml कंटेंट्स, मैंने प्रत्येक 5 ml में क्या क्या पाया जाता है। पहला है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड IP 10 मिलीग्राम। दूसरा है फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड IP 5 मिलीग्राम। और तीसरा है क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट IP 2 मिलीग्राम। ऐसे खांसी तो हर मौसम में होता है, और खांसी होने के कई कारण हैं। बहुत खांसी हो रहा है और बलगम बाहर नहीं निकल रहा है। खांसते खांसते पेट के ऊपरी भाग और छाती में दर्द हो जा रहा है, फिर भी बलगम नहीं निकल रहा है। कभी कभी ऐसा भी लगता है कि बलगम गले में अटका हुआ है, और बहुत खांसी आने के बाद भी कफ बाहर नहीं निकल रहा है। और बिना बलगम के भी गले से खांसी आती है, इसे सूखी खांसी कहते हैं। तो इस तरह के खांसी को ठीक करने के लिए जीडेक्स प्लस कफ सिरप का यूज काफ़ी रिलीफ पहुंचाता है। सर्दी होना, नाक से पानी आना, छींक आना, एलर्जी होना, और इन सब कारण से काफ़ी बेनिफिशियल देखा गया है। इसमें क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट 2 मिलीग्राम मिला होने के कारण ये एंटी हिस्टामाइन है, जो एंटी एलर्जी के रूप में कार्य करता है, और कोल्ड में भी रिलीफेबल देखा गया है। और जनरल खांसी में भी जीडेक्स प्लस कफ सिरप का यूज किया जाता है। दोस्तों, अब जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। एबव 18 ईयर्स ओल्ड 10 ml 3 टाइम करके दिया जाता है बिना पानी के। 11 साल से लेकर 18 साल तक के उम्र वालों के लिए 5 ml करके 3 टाइम दिया जाता है बिना पानी के। और 6 साल से लेकर 10 साल तक के उम्र वालों के लिए 2.5 ml करके दिन में 3 बार दिया जाता है बिना पानी के। अकॉर्डिंग टू बॉडी वेट ये डोज कम या ज़्यादा सजेस्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। जीडेक्स प्लस कफ सिरप लेने के बाद रेयर किसी को ये सिम्टम दिखाई पड़ता है, जैसे सिर भारी भारी लगना, उल्टी जैसा लगना, लेजीनेस लगना, हल्का हल्का नींद जैसा लगना। ऐसा सिम्टम दिखाई दे तो दवा का सेवन रोक दें या डोज कम कर दें, और नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श लें। कफ सिरप लेने के बाद अल्कोहल का सेवन न करें, वाहन न चलाएं, मशीन न चलाएं। जीडेक्स प्लस कफ सिरप एक शुगर फ्री मेडिसिन है, इसलिए इसका उपयोग डायबिटिक पेशेंट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी जीडेक्स प्लस कफ सिरप के बारे में जानकारी। वीडियो देखकर या सुनकर दवा का सेवन करना हार्मफुल हो सकता है। कोई भी दवा लेने से पहले विशेषज्ञ का सलाह अवश्य लें। ये वीडियो बनाने का मकसद है जानकारी बढ़ाना। मैं उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आया होगा।
इस वीडियो से कुछ भी जानने और सीखने को मिला है तो औरों को शेयर करें। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।